बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बर्ड स्वीट फ्रूक बर्ड स्वीट्स पे समोसे तैयार हो रहे हैं। चिकन वाले समोसे अवेलेबल हैं। तो ये देखिए माशाल्लाह, ये चिकन का ये मटेरियल मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें जो है चिकन है और साथ में आलू वगैरह है। तो देखिए कैसे बन रहे हैं। देखिए बर्ड स्वीट मराकिवाल में ये 24 घंटे ओपन होती है। मराकिवाल में इसकी लोकेशन है बाकर मराकिवल के साथ। यहाँ पे चिकन समोसे तैयार किए जाते हैं। ये देखिए ये डेली चिकन समोसे बनते हैं और 24 घंटे ये शॉप ओपन रहती है। यहाँ पे दूध और दही भी अवेलेबल है। ये देखिए कैसे मियाँ सलीम साहब बना रहे हैं। ये बड़े माशाल्लाह एक्सपर्ट हैं ये समोसों के। तो ये देखिए माशाल्लाह कैसा तैयार कर रहे हैं। इसमें चिकन इस्तेमाल किया जाता है और ये चिकन समोसा है। बहुत मेहरबानी, शुक्रिया।